हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। इसमें आपको कैसे ब्लिज़र्ड हीरो मिलेगा इसके ऊपर मैंने वीडियो बनाए है। अगर आप हीरो में क्लिक करेंगे तो आपको नीचे स्क्रॉल करने के बाद ये तो लास्ट में कॉमन ब्लिज़र्ड है। इसको कैसे अनलॉक करते हैं ये बोला है। देखो यहाँ पर फेरारी ब्लिज़र्ड एंड डॉल ब्लिज़र्ड जो नहीं मिलेगा उसमें अगर आप बैक करेंगे उसके बाद ऊपर जो है ना स्टार पास बोल के आपका प्रोफाइल में जाकर वहाँ पर अगर आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर पीछे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद देखो ये देखो एपिसोड 3 भी मेरा पार हो गया। इसके बाद मैंने थोड़ा सा पीछे लिया देखो हो रहा है। अगर मैं गेट तैयार पे क्लिक करूँगा तो मेरा बैक हो जाएगा। ये देखो बैक हो गया। अगर मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा तो बाय 50 में तो मेरा एक टीयर बढ़ जाएगा। ये देखो मैं जा रहा हूँ। रुक जाओ यहाँ पर जा रहा हूँ। उसके बाद देखो यहाँ पर बाइक प्रीमियम पास लिखा हुआ है। इसके ऊपर फेरारी है, उसको ऊपर आप अगर क्लिक करेंगे तो आपका पैसा वाला आएगा। मैं तो गेम में नहीं पैसा लगाऊंगा, आप अगर लगाना चाहते हो तो लगा दो। गाइस इस वीडियो का साउथ जाता है। इस यूट्यूबर का नाम आप में से ज़्यादा से ज़्यादा लोग जानते हैं। इसका नाम है ज्ञान भाई। इसको जस्टिस है, प्लीज़ इसको जस्टिस देना। मैं एक छोटा यूट्यूबर होकर भी उसको जस्टिस दे रहा हूँ। गाइस कुछ दिनों बाद यूट्यूब चैनल डिलीट हो जाएगा तो आप जितना सपोर्ट दिखाना चाहते हो दिखा दो। मेरा रिचार्ज ख़त्म हो जाएगा। आप जितना चाहे जितना सपोर्ट दिखाना। मेरा अगर रिचार्ज ख़त्म होगा तो मेरे पेरेंट्स फ़ोन ले लेंगे। इसलिए आप जितना सपोर्ट दे सकते हो मेरे को दो। मेरे को रिचार्ज शेष होने में एक वीक बचा है। इसमें अगर आप मेरा 50 सब्सक्राइबर कर देते हो तो अच्छा है। लाइक सब्सक्राइब